शुरुआत सबसे पहले माँ से ही करना चाहूँगी कि छोटी सी बच्ची थी मैं जब परियों के देश में जाने की इच्छा रखा करती थी। मेरी माँ मुझे समझाती मैं अगर मैं फिर भी ज़िद किया करती थी। झगड़ती थी अपनी माँ से छोटी छोटी बात पे मगर अब दुनिया के बारे में पता चला है कौन कैसा है कैसा नहीं। बस अब करती हूँ माँ के लिए मन्नत क्योंकि मैं समझ चुकी हूँ सिर्फ मेरी माँ के कदमों में है मेरी जन्नत। वो अपनी आँखों में मेरी खुशी भरी ज़िंदगी का मंजर ले आए थे वो अपने पिछले सारे दुखों को भुलाकर मेरे पास आए थे। मगर मैं ही पागल थी जो सोचती थी हम साथ रहेंगे हमेशा, एक दिन दूर होना पड़ेगा, ये तो वो शुरू से ही कहते आए थे। कई बार ऐसा होता है जो लोग हमारी किस्मत में नहीं होते हम उन्हीं को खास मान लिया करते हैं, जिनसे प्यार नहीं करना होता उन्हीं से सच्चा प्यार कर बैठते हैं। हमें पता होता है वो एक दिन छोड़ के जाएंगे हमको लेकिन हम फिर भी अपने लिए नहीं उनके लिए उनकी सलामती की दुआ मांग लिया करते हैं। और खुशी में हंसी रोक नहीं पाए और गम में आंसू छिपा नहीं पाए तुम्हारी मोहब्बत ने हमें कुछ इस तरह नीलाम किया कि हम कभी किसी एक के हो नहीं पाए। और छोड़ा है जब से तूने मेरे साथ चलना कसम खुदा की तब से अब तक बिना तेरे सहारे हम चल नहीं। हंसी मानो भूल गई थी मैं जब मुझे धोखा मिला पूरी तरह टूट गई थी मैं। तू आया है मेरी ज़िंदगी में मानो बचपन वाली हंसी बरकरार हो गई है और मेरे इस टूटे हुए दिल को एक बार फिर से धड़कने की एक वजह मिल गई है। होता है जब तू परेशान मेरे रोने पर तेरी आंखों में मुझे तेरी बेपनाह मोहब्बत दिखी है और इस भटकी हुई लड़की को तेरे दिल में आकर एक रहने की जगह मिल गई है। और लगाया है जब से तूने गले से मुझको मेरी जान तेरी बाहों में आकर हमें पनाह मिल गई है। तू रहे हमेशा मेरे पास ये मेरी तुझसे है गुजारिश खुदा रखे तुझे मेरे पास ये मेरी खुदा से फरमाइश। और पहली तो मुझको याद नहीं मगर जाना लास्ट की आखिरी ख्वाहिश तू ही है सच में मेरी आखिरी ख्वाहिश।